उम्शंती, आज पाच जुन, विश्व परियावरण डिवस विश्व परियावरण डिवस, 2022 की थीम है, उनली वन अर्थ, यानि केवल एक पृत्वी है इस थीम के आधार पर प्रकृती के साथ सद्भाव में रहना, इस पर धान केंद्रित किया जा रहा है परियावरण यह शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है परी और आवरण जिसमें परी का मतलब है हमारे आसपास या कहले कि जो हमारे चारो ओर है और आवरण का मतलब है जो हमें चारो ओर से घेरे हुए है परियावरण इस शब्द में ही बहुत गहरा राज समाया हुआ है और अर्थाद पर्वतों की तरह जीवन की कठिन परिस्थितियों में अचल अटल रहो रिया अर्थाद दर्या की तरह विशाल दिल बनो सबकी बातों को समाते चलो वो अर्थाद वायू की तरह हलके बन कर रहो अपने मार में आने वालों को अपने साथ लेकर चलो अपने सारे बोज परमात्मा के हवाले कर उड़ते चलो उड़ाते चलो र अर्थाद रोष्णी जैसे सूर्य की रोष्णी से जग में उजियारा होता है ऐसे ही ज्यान के प्रकास से दुनिया का अज्यान अंधियारा दूर हो जाता न न अर्थाद न मना नीर पानी पानी की तरह शीतल बनो पानी जिसमें डाला जाता है वो आकार प्राप्त करता ऐसे हमें भी सब के साथ मिल जुल कर चलना है परियाबरण, जलवायू, स्वच्चता, प्रदुशन तथा व्रक्ष सभी को मिला कर बनता है और ये सभी चीजे यानी की परियाबरण हमारी दैनिक जीवन से सीधा संबंद रखता है और उसे प्रभावित भी करता है मानव और परियाबरण एक दुसरे पर निर्भर होते है परियाबरण जैसे जलवायू, प्रदुशन या व्रुक्षों का कम होना मानव शरीर और स्वास्थय पर सीधा असर डालता है मानव की अच्छी बुरी आदते जैसे व्रुक्षों को सहेजना जलवायू, प्रदुशन रोकना, स्वच्छता रखना भी परियाबरण को प्रभावित करता है परियाबरण, जाण, नदिया, समुंदर, परवत, पंची, जो भी जानवरादी है उन सबको सुख, शान्ती, आनन्द, पवित्रता, शक्ती, आदी गुणों का दान देते रहना है परियाबरण के पेड़ पोधे, इनका सदाही धन्यवाद करना है जो मुझे जीने के लिए आवश्रक चीजे मुफ्त में प्रदान कर रही है नदियों को भी धन्यवाद देना है, जो मुझे शीतल जल देकर तुरुप्त करती है परियाबरण में जो चांद, सूरज, सितारे है, उनका भी धन्यवाद, जो हमें रोश्नी देते है मानव की बुरी आदते, जैसे पानी दुशित करना, बरबाद करना, व्रुक्षों को अत्याधिक मात्रा में कटाई करना आदी परियाबरण को बुरी तरह से प्रभावित करती है जिसका नतीजा बाद में मानव को प्राकृतिक आपडाओं का सामना करके भुगतना ही पड़ता है तो आज के दिवस पर हम यह प्रतिज्या ले कि आज से में परियाबरण को तकलिफों ऐसा कुछ भी नहीं करूंगी उम्शान्ती